आज मैं आया हूँ एलजी का टॉप लोड वॉशिंग मशीन बनाने। यहाँ पे प्रॉब्लम यह है कि दोस्तों यहाँ पे ऑन करने के बाद जब ओके किया जा रहा है तो पी का एरर आ जा रहा है। उसी का मैं यहाँ पे आज परमानेंट सोल्यूशन दिखाऊंगा आपको। यहाँ पे आप पहले देख लीजिए इसका पी का एरर कैसे आ रहा है। तो मैं यहाँ से जब इसको ऑन करके कोई भी चीज़ सिलेक्ट कर रहा हूँ, कोई भी प्रोग्राम, तो यहाँ पे पी आपको दिख रहा होगा। बट इसका परमानेंट इलाज यह है कि आप सोल्डर आयरन उठाइए और यहाँ पे जो है जो भी कार्बन वगैरह रहता है उसको साफ करके यहाँ पे इसको डायरेक्ट वायर को प्रेशर सेंसर में जोड़ दीजिए। इसका परमानेंट सोल्यूशन यही है।